Hey, y'all, come look at this. तोहरा देख सकबा हमें रोशनी कर केक काटेगा ही हमें पुत्री खमंडेम। क्या बोला तूने? तो रोशनी और खंडा धार साले का खोपड़ी तोड़ साले का। तो रोशनी कुछ कहबे तोर बर्थडे में? सबके जोहार और सबके धन्यवाद हमारे बर्थडे में आवे के लगी। सभी तो नहीं है आधा मनावे के नहीं पारला है तो मान कर लगी इनका काम हो। मैसेज कर कुछ कहे क्या? तोरे गिफ्ट नहीं दे चक्कर में आहा मुझे नहीं आहा तब तोरे लगी चिन के गिफ्ट लगी तब मिला उमर बर्थडे में सेलिब्रेशन हो गई। उतना भी बड़का नहीं छोटा ही करा थे यहाँ 5-6 साल तक नहीं बड़का करा तो बस तो रोशनी कर केक देखा हमें एखन तक ले कुकर मंगे छ एखन तक ले नहीं आसी कुकर भी जानी छु ओ पतलू कर आंख निकल जा है कि के है के ऊपर पड़ दा। तो अमित भाई चोड़ कितना ऊपर किसन लागत है? किसन ना बताओ बाबू। रौरे के किसन लागत है मैया? ए मैया रौरे किसन लागत है? तो देख सकबा हमार जितना जेपी फैमिली हमला सब आही। अरे और एक हीरोइन है देखो A few moments later. तो रवरेवन देख सकबा हमारे एखन आही हमार राउरकेला मैक्स कर होटल में। तो हमार रोशनी केक काटत है बस सीन देख सकबा। هاكر يا جماعة.